दोस्तों ये लड़का यहाँ पर खड़ी बाइक को तोड़ रहा होता है। तभी ये लड़का इस लड़के का वीडियो बनाने लगता है। तभी इस लड़के को याद आता है कि एक बार इसने भी इस लड़के से मदद मांगी थी और उसने उसे भगा दिया था। फिर वो लड़का कहता, अब तो तू गया बेटा। तभी वहाँ वो बाइक का मालिक आ जाता और बाइक देखकर रोने लगता है। तभी वहाँ वो लड़का आ जाता और कहते हैं पास ही में मेरा दुकान है और उसे बाइक दुकान पर लाने को कहता है। वे लड़के बाइक बना देते हैं और वो लड़का उन्हें पैसे देकर चला जाता है। फिर अगले दिन जब वो लड़का पार हो रहा होता है तभी ये लड़के उसे रोक कर वो वीडियो दिखा देता। उसके बाद जो हुआ उसे देखने से पहले आप लोग सुंदर लड़कियों को तो भर भर कर लाइक करते हो, लेकिन आज देखते हैं कौन लोग अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं। जो लोग अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं वो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करे। उसके बाद वो लड़का पुलिस को फोन कर देता और पुलिस उन लड़कों को पकड़ कर ले जाती।